का गांधी, अगर आपको शाम के वक्त खांसी का दौरा पड़ता हो या शाम के वक्त खांसी बढ़ जाती हो और कभी कभी खांसते खांसते आपके कफ से या आपके थूक से थोड़ा थोड़ा खून निकलता हो, तो वैसी स्थिति में आप फास्फोरस 200 का इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी आप बोलते बोलते भी अगर आपको खांसी हो जाए या आप हंस रहे हैं और हंसते हंसते हुए भी आपको खांसी का दौरा पड़ जाए, और ऐसे स्थिति के लिए आप फास्फोरस का इस्तेमाल कर सकते हैं। फास्फोरस 200 का इस्तेमाल करें 2 बूंद की मात्रा में, करीब करीब 4 से 5 दिनों तक आप फास्फोरस 200 की 2-2 बूंद आप एक बार इस्तेमाल करें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं।